रहे हैं, चलो ना कुछ खेलते हैं। क्या खेलें अनाया? छुपम छुपाई खेलें? ठीक है चलो खेलते हैं। अच्छा ये बताओ, पहले आप छुपोगे या मम्मा छुपे? मैं छुपूंगी। ठीक है, आप छुप जाओ, मम्मा आपको ढूंढेगी। अनाया मैं काउंटिंग कर रही हूँ, आप जल्दी से छुप जाओ। 1 2। यहाँ छुप जाती हूँ। मम्मी तो मुझे यहाँ ढूंढ ही नहीं पाएगी। 8 9 10। कहाँ गई अनाया? कहाँ छुपी हो? यहाँ देखती हूँ। लड्डू कहाँ छुपा है मेरा लड्डू? अरे ऐसा कहाँ छुप गई है अनाया? ये गेट तो लॉक हो गया। मम्मा ये गेट भी खुला है, कहीं बाहर तो नहीं चली गई? यशु